अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो मेरी एक फ्रेंड ने मुझसे पूछा था कि अपने फ्रिज की मुझे पूरी बताइए कि कैसा फ्रिज है, कैसा काम करता है, उसका पूरा आप मुझे एक टूर दीजिए। तो आज मैं अपना फ्रिज साफ़ कर रही थी तो मैंने कहा कि चलें आपको फ्रिज के बारे में अपने बताती हूँ कि इसकी क्वालिटी कैसी हो, ये कैसा है। तो राइट नाउ मेरे किचन का ये हाल है, ये देख रहे हैं आप, इतनी गड़बड़ है। और ये ज़मीन पर ही क्रिस्पर्स पड़े हुए हैं और ये फुल काउंटर भी भरा हुआ है। ये देखिए इस कदर मैस फैला हुआ है। और ये मैंने खाने के लिए सिर्फ यखनी बनाई है अभी तक, इसमें मैंने कुछ डाला नहीं है अभी तक कि क्या मैंने बनाना है। ये अंडे बॉयल हो रहे हैं बच्चों के लिए। तो फ्रिज को मैंने क्या किया कि फ़ुल ख़ाली किया, सिर्फ इसमें थोड़ा सा सामान रह गया, ये सब मैंने ख़ाली करके और इसको मैंने साबुन के साथ, मतलब मैं आपको बताती हूँ, ये मैक्स लिक्विड नहीं होता, इसके साथ मैंने इसको स्पंज करके और फिर साफ़ पानी से साफ़ करके और खुश्क कर लिया। अब ये बिल्कुल साफ़ हो गया और ये बहुत ही ड्यूरेबल है, बहुत अच्छा फ्रिज है, इसमें स्पेस भी बहुत ज़्यादा है। और अब मैं कुछ चीज़ों को इसमें अरेंज करूँगी। फ्रिज जब चीज़ें निकलती हैं ना तो पता चलता है कि फ्रिज में कितनी चीज़ें समेटी हुई हैं। ये देखिए आप किस कदर यहाँ पर मैस फैला हुआ है। और अब मैं साथ साथ इनको संभालती भी जाऊंगी और आपको इसके बारे में बताती भी जाऊंगी। बहुत ड्यूरेबल है इसके, देखिए 1 2 3 4 खाने हैं यहाँ पर। और इसके ये जो है डोर्स भी हैं, इनमें भी 3 इस तरफ खाने हैं और 3 इस तरफ हैं। काफ़ी माशाल्लाह बड़ा फ्रिज है। और ये मैं आम दही इस्तेमाल नहीं कर रही आजकल बाज़ार का। वैसे तो हम भी बाज़ार का ही ओपन खुला दही इस्तेमाल करते थे, लेकिन चूँकि कोरोना आ गया है तो एहतियातन हमने ये इस्तेमाल करना छोड़ दिया। तो मैं सबसे पहले दही के डब्बों को नीचे अरेंज कर दूंगी इस तरह से। एक्चुअली इस पे स्पेस काफ़ी ज़्यादा है। तो अब लेडीज़ का तो ये होता है ना कि जितना भी ज़्यादा काम हो उन्हें करना ही पड़ता है। और रमज़ान से पहले ऐसी भी फ्रिजों की सफाई वगैरह होती है। वैसे तो हमारे फ्रिज वगैरह साफ़ ही होते हैं। ये मेरा बच्चों के लिए मैंने कैडबरी लिया था, ड्रिंकिंग चॉकलेट, वो है। ये नीचे के खाने में मैं वो रख दूँगी। एक डोर फ़िलहाल मैं बंद रखूँगी ताकि फ्रिज में एनर्जी बनती रहे। और इस फ्रिज का ये है कि अगर आप थोड़ी देर भी खोलिए तो वो ऐसे बेल देना शुरू कर देता है। ये है ऑलिव ग्रूफ, ये मार्जरीन टाइप है, देख रहे हैं आप, मेड विद द नेचुरल गुडनेस ऑफ ऑलिव ऑयल। ये बहुत अच्छा सा बटर है। और ये बच्चों का ब्लू बैंड, तो इसको भी मैं ये नीचे अरेंज कर दूंगी इस तरह से। इसके अलावा ये कोफ्तों का सालन कल बनाया था, वो पड़े हुए हैं, वो मैं रख दूँगी इसमें इस तरह से डोंगे में। मैं शीशे के डोंगे में इसलिए रखती हूँ ताकि ये शीशे का डोंगा माइक्रोवेव में भी चला जाता है आराम से। और ये है जी मेरा देसी घी एडम्स का। तो चूँकि अब मैंने फ्रिज खाली किया है तो मैं इसको भी साफ़ करके रख दूँगी। ये है जी कॉफ़ी, नेस्कैफ़े गोल्ड ओरिजिनल। कॉफ़ी को भी फ्रिज में ही रखिए फ्रेंड्स, क्योंकि बाहर रखने से ना कॉफ़ी वो हो जाती है, ख़राब हो जाती है, पर्पल कलर की हो जाती है। तो ये चीज़ें आराम से दरवाज़े में आ सकती है, दरवाज़ा काफ़ी चौड़ा है। ब्रेड भी रखी जा सकती है और इस तरह की चीज़ें भी रखी जा सकती हैं। तो फ्रेंड्स मैं सब चीज़ें फ्रिज में अरेंज करके आपसे फिर मिलती हूँ। तो मैंने वीडियो इसलिए यहाँ पर रोकी थी क्योंकि मैंने ये जो बॉटल्स मैंने फ्रिज से निकाली इनको मैंने सबको साफ़ किया है। एक्चुअली ये साफ़ ही थी लेकिन फिर भी मैंने इनको एक बार फिर साफ़ कर लिया है। तो ये तो लंबी बॉटल है, थिंक मुझे ये देसी घी को ऊपर शिफ्ट कर देना चाहिए। और ये है चॉकलेट सिरप है, ये है मेरे पास ऑरिगेनो, बहुत अच्छा। और मैंने आपको बताया ना पेशावर में कारखाना बाज़ार है, तो इसमें मैंने ये बड़ी बॉटल ली थी, ये बड़ी सस्ती थी, 250 रुपये में इतनी बड़ी।
तो इसको मैं सबसे ऊपर वाले में रख दूँगी रैक में। और ये है मेरे पास ऑलिव्स भी रख दूँगी। और ये है मेरे पास अचार है, ये मिर्चों का अचार है, सादी मिर्ची होती है ना, तो ये इसका अचार है। तो ये भी मैं इधर रख दूँगी। और ये है जी पीनट बटर। और हर चीज़ मैं अपने घर में रखती हूँ जैसे। और ये मैं ये वाला पिज़्ज़ा सॉस यूज़ करती हूँ की का। मैं बेक पॉलर ये इसका अमेरिकन गार्डन का भी मैं यूज़ करती हूँ, वो भी बहुत अच्छा है। अच्छा जी। और ये मेरे पास है शंग्रीला का वॉस्टरशायर सॉस। और ये साथ में है मेरे पास ये सोया सॉस। तो ये बॉटल्स भी अभी चूँकि गर्मी हो गई है तो मुझे इनको फ्रिज में ही अरेंज करना पड़ेगा। आप सुन रहे हैं ना, फिर मेरा फ्रिज इस तरह बज़र बजाना शुरू कर देता है। ये फ्रिज को बंद कर दीजिए। तो ये मैंने अपने फ्रिज का एक रैक तकरीबन ठीक हो कर लिया है। इसमें अभी मैंने अपने ये सारे मेयोनीज़ वगैरह भी रखने हैं इसी साइड पर। तो इस हाथ के दरवाज़े में मैंने दूध का डब्बा रख दिया है। और ये मेरे मायोज़ एंड केचप आ गए हैं। और इसमें भी 3 रैक्स हैं। इस दरमियान वाले में मेरे हस्बैंड अपनी इंसुलिन्स रखी हुई हैं। और सबसे ऊपर जो है वो मेरा पड़ी है कुकिंग चॉकलेट। एंड ये शुगर फ्री टॉफ़ियाँ हैं, ये रखी हुई हैं। और ये यीस्ट है। यीस्ट के मैं छोटे साशे इस्तेमाल करती हूँ, लेकिन उस वक्त साशे नहीं मिले तो मैंने ये इस्तेमाल कर लिया। तो इस तरह से मेरे दोनों दरवाज़े अरेंज हो गए हैं, ये एक और ये दूसरा। अब फ्रिज में जो बाकी सेटिंग है वो मैं साथ साथ करती जाऊंगी। इस फ्रिज के माशाल्लाह क्रिस्पर्स बहुत ही बड़े और अच्छे हैं। ये देखिए इतने बड़े बड़े क्रिस्पर्स हैं इसके। ये क्रिस्पर्स मैंने इसलिए बाहर निकाले कि इनको भी मैंने साफ़ करना है। इसमें पड़ा है चिकन स्प्रेड। और ये जो मैं हर खाने में यूज़ करती हूँ तकरीबन चिकन ये पाउडर। और ये मैंने होममेड बिरयानी मसाला बनाया हुआ है वो है। और ये पीटा ब्रेड्स। एक क्रिस्पर में मैंने ये चीज़ें रख दी थी। ज़रा धो दूँ, ऐसे तो देख रहे हैं आप साफ़ ही है, लेकिन फिर भी ज़रा रिफ़्रेश हो जाएगा। और इसमें लहसुन अदरक पड़ा है, वो मैंने शॉपर में रखा था, शॉपर में सही रहता है। और शलगम पड़े हैं और प्याज। तो इनको भी अभी मैं धोकर दोबारा से फ्रिज में अरेंज करके फिर आपको फाइनल लुक पता। तो फ्रेंड्स तकरीबन 20 मिनट्स के अंदर अंदर मैंने अपने किचन को इस तरह से साफ़ सुथरा कर लिया है। सब बर्तन भी वॉश हो गए। ये हैं सब बर्तन जो भी मैंने वॉश किए हैं। माशाल्लाह 20 मिनट्स में ही मेरा सारा काम हो गया। ये भी हो गया और ये काउंटर भी क्लियर हो गया और ये काउंटर भी क्लियर हो गया। और फ्रिज में आपको बताती हूँ कि मैंने किस तरह साफ़ करके कैसा हो गया। ये देखिए, ये हैं जी दरवाज़े ये। और ये सामने मैंने कुछ चीज़ें रखी हैं। ये देखिए, इसमें मैंने कल के सालन के लिए यखनी बना ली थी। यखनी मतलब हम कहते हैं प्याज फ्राई करके टमाटर मसाले डालकर मैं रख देती हूँ। अगले दिन अगर मुझे काम हो ना तो ये बेस मेरे पास मौजूद होती है। मैं निकालती हूँ, गोश्त कीमा दाल जो भी डालनी हो मैं आराम से इसमें पका लेती हूँ। और ये पड़ी हुई जी रशियन सैलड, ये मेरी बेटी बनाती है, बहुत ही टेस्टी। मैं उससे बोलूँगी कि आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर करूँगी, बहुत ही टेस्टी है। तो इस तरह मैंने अपने फ्रिज को अरेंज किया है। अभी इसके फ्रीज़र्स जब मैं साफ़ करूँगी तो उसका बारे में आपको बताऊँगी कि इसके फ्रीज़र्स कितने इफ़ेक्टिव हैं। बहुत इफ़ेक्टिव हैं क्योंकि इसके नीचे बड़ी बड़ी ड्रॉर्स हैं। और ये पैनासोनिक का फ्रिज है, तो अगर आप लोग लेना चाहें तो ज़रूर लीजिए। तो अगर मैं आपको ये बता रही थी कि अगर औरत करना चाहे ना, अपने घर को साफ़ रखना चाहे, तो ये कोई मुश्किल बात नहीं है हमारे लिए। बस लगन होनी चाहिए करने की। और दूसरी बात यह कि अगर आप कोई चीज़ साफ़ करना चाहते हैं, मिसाल के तौर पर फ्रिज है या कोई आपकी कबर्ड है या कोई ड्रॉर है, तो उसका सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि आप उसमें से सब चीज़ें बाहर निकालें पहले। अगर आप चीज़ें अंदर पड़ी हुई हैं और उसके मौजूदगी में सफाई करेंगे तो कभी भी आपको वो फ्रेश लुक नहीं आएगी जो आप चाहते हैं कि आए। तो अगर आप अपनी अलमारी सही करना चाहते हैं, कबर्ड ड्रॉर जो भी, फ्रिज, तो सब कुछ पहले बाहर निकालिए। और सब कुछ बाहर निकालने के बाद जब आप साफ़ करेंगे
तो बहुत ही अच्छे प्रॉपर मैनेजेबल तरीके के साथ वो साफ़ हो जाएगा और आपको बहुत अच्छी फीलिंग आएगी। और जहाँ तक मौसम की बात है तो आज संडे है और ये पेशावर का मौसम है, बारिश भी है और बिल्कुल देखिए बादल आसमान पर आए हुए हैं। तो बस ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर अगली वीडियो में मिलते हैं आपके साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।